दोस्तों, ये महिला शीशे के कांच से लड़की के सिर पर मार देती है। लड़की का पति लड़की को गिफ्ट लेकर जा रहा था। लड़की के सिर से खून निकल रहा था और महिला हंस रही थी। लड़की अपने शरीर से खून पोंछ रही थी। तभी लड़की का पति आ जाता है। वह देख लेता है कि महिला लड़की को मार रही है। लड़की का पति दौड़कर आता है और महिला को मार देता है। लड़की महिला को धक्का दे देती है। महिला बोलती है, तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। लड़की का पति गुस्से से महिला को पकड़ लेता है और उसे फेंक देता है। लड़की का पति बोलता है, मेरी कंपनी में तुम काम मत करना। तभी महिला बोलती है, मुझे माफ कर दो। लड़की का पति उसे लात मार देता है और बोलता है, मेरी पत्नी को किसने मारा? तभी यह महिला दूसरी महिला की तरफ इशारा कर देती है। यह देखकर सभी ने लाइक और सब्सक्राइब कर दिया।